हेलो फ्रेंड्स, तो आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल शर्मा ट्यूबर में। तो आज की इस वीडियो में हम फ्रेंड्स आपको बताने जा रहे हैं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से रिंगटोन खुद की कैसे बनाएं। फ्रेंड्स, हमने कल आपको बताया था भी आप ऐप से कैसे बनाएं। आज की इस वीडियो में बताएंगे कि गूगल से कैसे बनाएं। फ्रेंड्स, बहुत ही आसान तरीके से हम आपको बताएंगे। चलिए फ्रेंड्स, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो चैनल को कर दे लाइक और कर दे साथ वाले लाल सा बटन आपको मिलेगा, उससे सब्सक्राइब, साथ वाली बेल को भी दबाना नहीं भूलना। चलिए फ्रेंड्स, पहले हम अपना गूगल ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस, यहाँ सर्च करेंगे टिंकू रिंगटोन, आ चुकी है। हम यहाँ सेलेक्ट करेंगे क्रोम। सेलेक्ट करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस, हम आपको ये चलाकर भी दिखाएंगे, सुनिए। तो फ्रेंड्स, आपने यह सुना, इतना अच्छा और इतना आसान तरीके से हमारा ये रिंगटोन बन गया। अब इसे डाउनलोड करने का ज़रूरत है। यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड, इस पर करेंगे क्लिक। क्लिक करने के बाद डाउनलोडिंग हो चुकी है। फ्रेंड्स, कितना ही आसान तरीका है। ऐसे ही आप अपने नाम की बना सकते हैं रिंगटोन। ओके फ्रेंड्स, तो अगर आपको ऐसे टैग से रिलेटिव वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में कर दे कमेंट, और एक अच्छा सा लाइक, और उसके साथ वाले सब्सक्राइब और बेल को प्रेस करना न भूलिए, जिससे होगा हम हमारी नई से नई वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुंच सकेगी। ओके फ्रेंड्स, तो आज के लिए इतना ही।